दोस्तों एक बार फिर अपने दिलराज भाई धाकड़ एंट्री के बाद धाकड़ एक्सपेरिमेंट लेकर आ गए हैं। इस एक्सपेरिमेंट में दोस्तों हम जानेंगे कि क्या होगा जब मॉस्किटो रिपेलेंट पर पेट्रोल डाल दिया जाए। दोस्तों आज मजा ही मजा आने वाला है। और दोस्तों इसके साथ इशारा करें कि दिलराज भाई को जाता है, लेकिन उसके पहले चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटे में दबा देना, ठीक है। दोस्तों यहाँ जैसे ही मॉस्किटो रिपेलेंट पर पेट्रोल डाला जाता है कुछ भी रिएक्शन देखने को नहीं मिलता। लेकिन दोस्तों जब दोबारा इस रिएक्टर में स्पार्क पैदा करने के लिए एक मच्छर फंसाकर पेट्रोल डालकर जब चालू किया जाता है तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्रकार धमाकेदार आग लग जाती है। लेकिन दोस्तों इस मच्छर बेचारे का कीमा कीमा हो जाएगा उसका। लेकिन इतने भी बेचारे नहीं होते क्योंकि